हेलो दोस्तों, ये ओप्पो a55 फ़ोन है। फोल्डर डलने के लिए आया है। फोल्डर डल गया इसमें। बिल्कुल मेडिसिन चेक कर रहे हैं, बिल्कुल सही वर्किंग कर रहा। चलो लगाते इसमें बैक पैनल। पहले लगाएंगे इसमें ग्लू है। लगा दिया हमने इसमें ग्लू। लगाते इसमें बैक पैनल। लगाते इसमें बैक पैनल। हल्की सी कर देंगे ग्लू साफ इसमें से। तो चल रहा है इसका। ओप्पो a55।